ஸ்ரீ குருபியோ நமஹ. அனைவருக்கும் நமஸ்காரம். இன்று விஷ்ணுபதி புண்ணியகாலம். இந்த விஷ்ணுபதி புண்ணியகாலம் வாழ்விற்கு வளம் சேர்க்கக்கூடியது. மன அமைதி ஏற்பட, குடும்பத்தில் உள்ள பிரச்சனைகள் தீர, மோட்சம் பெற, பாபங்கள் தீர தவறாமல் இந்த விஷ்ணுபதி புண்ணியகாலத்தில் விரதம் மேற்கொள்ளலாம். இயலாதவர்கள் இந்த தினத்தில் அருகிலுள்ள விஷ்ணு ஆலயங்களுக்கு சென்று துளசி வாங்கி கொடுத்து வணங்கி வர அவர்களுக்கு பெருமாளின் அருளும் மகாலட்சுமியின் அருளும் நிச்சயம் கிடைக்கும் அப்படின்னு சாஸ்திரங்கள் சொல்றது. இந்த நன்னாளில் நிலைத்த செல்வமும் சௌபாகியங்களையும் தரக்கூடிய ஸ்ரீ லக்ஷ்மி ஹிருதயமும் ஸ்ரீ நாராயண ஹிருதயமும் பாராயணம் செய்வது விசேஷ பலன்களை தரும். 12 தமிழ் மாதங்களில் வைகாசி, ஆவணி, கார்த்திகை, மாசி ஆகிய இந்த நான்கும் மகாவிஷ்ணுவுக்கு உரிய மாதங்களாக கருதப்படுகிறது. விஷ்ணுபதி புண்ணிய காலம் என்பது இந்த நான்கு மாதங்களில் முதல் தேதியில் வரும். அதாவது விஷ்ணுவுக்குரிய மாதங்கள் பிறக்கும் நேரம் விஷ்ணுபதி புண்ணிய காலம் அப்படின்னு சொல்லப்படுறது. அதே போல் ஏகாதசி திதி மகாவிஷ்ணுவிற்கு மிகவும் உகந்தது. ஏகாதசி அன்று ஒருவர் செய்யும் பூஜைகளும் அனுஷ்டிக்கும் விரத முறையும் அனைத்திலும் சிறந்த பலன் தரக்கூடிய என்பது ஐதீகம். அந்த ஏகாதசியை விட பன்மடங்கு மிகச்சிறந்த பலனை தரக்கூடியது இந்த விஷ்ணுபதி புண்ணிய காலம். மகாவிஷ்ணுவின் அருளும் கருணையும் மிகவும் அதிகமாகவும் பூரணமாகவும் துளங்கும் அரிதான நாளாக இந்த நாள் அமைந்துள்ளது. இந்த புண்ணிய கால தினத்தில் நாம் மகாவிஷ்ணுவையும் மகாலட்சுமியையும் மனதார வழிபட்டு நம் எல்லா தேவைகளையும் வேண்டுதல்களையும் கூறி பிரார்த்தனை புரியலாம். நமது சக்திக்கு என்ற பூஜைகளை செய்யலாம். அருகிலுள்ள விஷ்ணு ஆலயத்திற்கு சென்று வழிபடுவது மிக மிக நல்ல பலன்களை தரும். அதே போன்று அன்றைய தினத்தில் விரத நாட்களில் செய்யக்கூடாத செயல்களை தவிர்ப்பது மிக நல்லது. ஒருவர் ஒருமுறை இந்த விஷ்ணுபதி புண்ணிய கால விரதத்தை மேற்கொள்வது பல ஏகாதசி விரதங்களை மேற்கொள்வதற்கு சமம் அப்படின்னு சாஸ்திரங்கள்ல சொல்லப்பட்டிருக்கு. எல்லோரும் இந்த புண்ணிய காலத்தை முழுமையாக கடைபிடித்து ஸ்ரீ லக்ஷ்மி நாராயணரின் பரிபூரண அருளை பெறுவோம். இந்த அற்புதமான தினத்தில் நாம் ஸ்ரீ லக்ஷ்மி ஹிருதயம் மற்றும் ஸ்ரீ நாராயண ஹிருதயம் பாராயணம் செய்து பலன் பெறுவோம். இந்த ஸ்ரீ நாராயண ஹிருதயம் மற்றும் லக்ஷ்மி ஹிருதயம் இரண்டுமே அதர்வ ரகசியத்துல உத்தரகாண்டத்துல இருக்கு. பார்கவ ரிஷியால் இயற்றப்பட்ட இந்த ஸ்தோத்திரம் அதிசக்தி வாய்ந்தவை. இதை பாராயணம் செய்வதாலும் அல்லது கேட்பதாலும் மகா தரித்திரன் கூட பெரும் தனவானாகிறான். இந்த ரெண்டு ஸ்தோத்திரத்தையும் சேர்த்துதான் பாராயணம் செய்ய வேண்டும். முதலில் ஸ்ரீ நாராயண ஹிருதயம், பிறகு ஸ்ரீ லக்ஷ்மி ஹிருதயம், பிறகு மறுபடியும் ஸ்ரீ நாராயண ஹிருதயம் பாராயணம் செய்ய வேண்டும். எப்போது ஸ்ரீ லக்ஷ்மி ஹிருதயம் பாராயணம் செய்ய விரும்பினாலும் அதை முன்னும் பின்னும் ஸ்ரீ நாராயண ஹிருதயம் பாராயணத்துடன் தான் செய்ய வேண்டும் அப்படின்னு சொல்லப்பட்டிருக்கு. ஒருபோதும் ஸ்ரீ லக்ஷ்மி ஹிருதயத்தை தனியாக பாராயணம் செய்யவே கூடாது. இதை ஜபித்து வந்த நமது முன்னோர்கள் சகல சௌபாகியங்களும் பெற்று தலைமுறை தலைமுறையாக ஸ்ரீ லக்ஷ்மி கட்டாட்சமும் நீண்ட ஆயுளும் அமைதியும் பெற்று வாழ்ந்து வந்தனர் அப்படின்னு சொல்லப்பட்டிருக்கு. இதை பாராயணம் பண்ண நினைத்த மாத்திரத்தில் சகல அபீஷ்டங்களும் நிறைவேறுகின்றன. ஆனால் இதற்கு 5000 முறை ஸ்ரீ மகாலட்சுமி மந்திரத்தை ஜபிப்பது புரஸ்சரணம் அப்படின்னு சொல்லப்பட்டிருது. வெள்ளிக்கிழமைகளில் 5 முறை படிப்பவர்களும் கேட்பவர்களுக்கும் அவர்களை நிலையான செல்வம் வந்தடைகிறது. நல்ல வேலை, நிலையான செல்வம், உயர் பதவி என ஏதோ ஒரு காரிய பூர்த்திக்காக நினைத்து ஜபிப்பவர்கள் ஒரு பஞ்சபாத்திரத்தில் ஜலம் வைத்து இந்த ஸ்தோத்திரத்தை ஜபித்து அந்த நீரை உட்கொண்டு வந்தால் அவர்களது வேண்டுதல் விரைவில் நிறைவேறும். மேலும் குழந்தை பேறு வேண்டுவோர் இவ்வாறு ஜபித்து அந்த நீரை உட்கொள்ள ஸ்ரீமன் நாராயணனுக்கு சமமான தேஜஸ் உள்ள குழந்தை பிறக்கும். அந்த குலத்திலேயே மந்தமான பாக்கியமுள்ள குழந்தை பிறக்காது அப்படின்னு இந்த ஸ்தோத்திரத்துல சொல்லப்பட்டிருக்கு. இவ்வளவு அதிசக்தி வாய்ந்த பலன் தரக்கூடிய ஸ்தோத்திரத்தை நாம இந்த விசேஷமான விஷ்ணுபதி புண்ணிய கால தினத்துல பாராயணம் செய்ய பலனும் பன்மடங்கு உண்டு என்பதில் ஐயமில்லை. நாம இப்போ ஸ்தோத்திரத்தை பார்க்கலாம். ஸ்ரீ நாராயண ஹிருதய ஸ்தோத்திரம். அஸ்ய ஸ்ரீ நாராயண ஹிருதய ஸ்தோத்ர மந்த்ரஸ்ய பார்கவ ரிஷி அனுஷ்டுப் சந்தக ஸ்ரீ லக்ஷ்மி நாராயணோ தேவதா ஓம் பீஜம் நம சக்தி நாராயணாயேதி கீலகம் ஸ்ரீ லக்ஷ்மி நாராயண பிரீத்யர்த்தே ஜபே விநியோக தியானம்.
बुद्ध्यादादित्य संकाशं पीतवासं चतुर्भुजं शंखचक्रगदापाणिं ध्यायेल्लक्ष्मीपतिं हरिं त्रैलोक्याधारचक्रं तदुपरि कमटं तत्र चानन्दभोगी तन्मध्ये भूमिपद्माकुशशिखरदलं कर्णिकाभूतमेरुं तत्रस्थं शान्तमूर्तिं मणिमयमकुटं कुण्डलोद्भासिताङ्गं लक्ष्मीनारायणाख्यं सरसिजनयनं संततं चिन्तयामि। ओम नारायणः परं ज्योतिरात्मा नारायणः परः नारायणः परं ब्रह्म नारायण नमोस्तुते नारायणः परो देवो दाता नारायणः परः नारायणः परो दाता नारायण नमोस्तुते नारायणः परं दाम ध्यानं नारायणः परः नारायण परो धर्मो नारायण नमोस्तुते नारायणः परो वेद्यः विद्या नारायणः परः विश्वं नारायणः साक्षान् नारायण नमोस्तुते नारायणाद् विदिर्जातो जातो नारायणाद् भवः जातो नारायणादिन्द्रो नारायण नमोस्तुते रविर्नारायणस्तेजः चन्द्रो नारायणो महः वह्निर्नारायणः साक्षान्नारायण नमोस्तुते नारायण उपास्य स्याद् गुरुर्नारायणः परः नारायणः परो बोधो नारायण नमोस्तुते नारायणः फलं मुख्यं सिद्धिर्नारायणः सुखं सेव्यो नारायणः शुद्धो नारायण नमोस्तुते नारायणत्वमेवासि दहराज्ञे हृदि स्थितः प्रेरकः प्रेर्य माणानां त्वया प्रेरितमानसः त्वदाज्ञां शिरसा धृत्वा जपामि जनपावनं नानोपासनमार्गाणां भवकृद्भावबोधकः भावार्थकृद्भवातीतो भवसौख्यप्रदो मम त्वन्मायामोहितं विश्वं त्वयैव परिकल्पितं त्वदिष्टानमात्रेण सा वै सर्वार्थकारिणी त्वमेतांच पुरस्कृत्य सर्वकाम मान प्रदर्शय न मे त्वदन्यस्रातास्ति त्वदन्यन्न हि दैवतं त्वदन्यन्न हि जानामि पालकं पुण्यवर्धनं यावत् सांसारिको भावो मनस्तो भावनात्मकः तावत् सिद्धिर्भवेत् साध्या सर्वता सर्वदा विभो पापिनामहमेवाग्र्यो दयालूनां त्वमग्रणीः दयनीयो मदन्योऽस्ति तव कोत्र जगत्त्रये त्वयाहं नैव सृष्टश्चेन्न स्यात् तव दयालुता आमयो वा न सृष्टश्चेदौषधस्य वृतोदयः पापसङ्गपरिश्रान्तः पापात्मा पापरूपधृत् त्वदन्यः कोत्र पापेभ्यः श्रातास्ति जगतीतले त्वमेव माता च पिता त्वमेव त्वमेव बन्धुश्च सखा त्वमेव त्वमेव सेव्यश्च गुरुस्त्वमेव त्वमेव सर्वं मम देवदेव प्रार्थनादशकं चैव मूलाष्टकमतः परम् यः पठे शृणुयान्नित्यं तस्य लक्ष्मी स्थिरा भवेत् नारायणस्य हृदयं सर्वाभीष्टफलप्रदं लक्ष्मीहृदयकं स्तोत्रं यदि चेतद्विना कृतं तत्सर्वं निष्फलं प्रोक्तं लक्ष्मी क्रुध्यति सर्वदा एतत् सङ्कलितं स्तोत्रं सर्वकामफलप्रदं लक्ष्मीहृदयकं चैव तथा नारायणात्मकं जपेद्यः सङ्कलीकृत्य सर्वाभीष्टमवाप्नुयात् नारायणस्य हृदयमादौ जप्त्वा ततः परं लक्ष्मीहृदयकं स्तोत्रं जपेन्नारायणं पुनः पुनर्नारायणं जप्त्वा पुनर्लक्ष्मीनुतिं जपेत् पुनर्नारायणं जाप्यं सङ्कलीकरणं भवेत् एवं मध्ये द्विवारेण जपेत् सङ्कलितं तु तत् लक्ष्मीहृदयकं स्तोत्रं सर्वकामप्रकाशितं तद्वज्जपादिकं कुर्यादेतत् सङ्कलितं शुभं सर्वान् कामान् वाप्नोति आदिव्याधिभयं हरेत् गोप्यमेतत् सदा कुर्यान्न सर्वत्र प्रकाशयेत् इति गुह्यतमं शास्त्रं प्राप्तं ब्रह्मादिकैः पुरा तस्मात् सर्वप्रयत्नेन गोपये साधये सुधीः।
यत्रै तत्पुस्तकं तिष्ठे लक्ष्मी नारायणात्मकं भूतपैशाच वेताल भयं नैव तु सर्वदा लक्ष्मी हृदयकं प्रोक्तं विधिना साधयेत् सुदीः भृगुवारे च रात्रौ च पूजयेत् पुस्तकद्वयं सर्वता सर्वदा सत्यं गोपयेत् साधयेत् सुदीः गोपनात् साधनाल्लोके धन्यो भवति तत्त्वतः इति अथर्वरहस्ये उत्तरभागे नारायणहृदयं सम्पूर्णम् श्रीलक्ष्मीहृदयस्तोत्रम् अस्य श्रीमहालक्ष्मीहृदयस्तोत्रमहामन्त्रस्य भार्गवऋषिः अनुष्टुपादीनि नानाछन्दांसि आद्यादि श्रीमहालक्ष्मीर्देवता श्रीं बीजं ह्रीं शक्तिः ऐं कीलकम् आद्यादि महालक्ष्मी प्रसादसिद्ध्यर्थं जपे विनियोगः ध्यानम् हस्तद्वयेन कमले धारयन्तीं स्वलीलया हारनूपुरसंयुक्तां लक्ष्मीं देवीं विचिन्तये कौशेयपीतवसनामरविन्दनेत्रां पद्मद्वयाभयवरोद्यत पद्महस्तां उद्यच्चतार्कसदृशीं परमाङ्कसंस्थां ध्यायेद्विदीशनतपादयुगां जनित्रीम् पीतवस्त्रां सुवर्णाङ्गीं पद्महस्तद्वायान्वितां लक्ष्मीं ध्यात्वेति मन्त्रेण स भवेत् पृथिवीपतिः मातुलुङ्गं गदां केटं पाणौ पात्रं च बिभ्रति नागं लिङ्गं च योनिं च बिभ्रतीं चैव मूर्धनि वन्दे लक्ष्मीं परमशिवमयीं शुद्धजाम्बूनदाभां तेजोरूपां कनकवसनां सर्वभूषोज्ज्वलाङ्गीं बीजापूरं कनककलशं हेमपद्मं ददानाम् आद्यां शक्तिं सकलजननीं विष्णुवामाङ्कसंस्थाम् श्रीमत्सौभाग्यजननीं स्तौमि लक्ष्मीं सनातनीं सर्वकामफलावाप्तिसाधनैकसुखावहं स्मरामि नित्यं देवेशि त्वया प्रेरितमानसः त्वदाज्ञां शिरसा धृत्वा भजामि परमेश्वरीं समस्तसम्पत्सुखदां महाश्रियं समस्तसौभाग्यकरीं महाश्रियं समस्तकल्याणकरीं महाश्रियं भजाम्यहं ज्ञानकरीं महाश्रियं विज्ञानसम्पत्सुखदां सनातनीं विचित्रवाग्भूतिकरीं मनोहराम् अनन्तसम्मोदसुखप्रदायिनीं नमाम्यहं भूतिकरीं हरिप्रियां समस्तभूतान्तरसंस्थितां त्वं समस्तभोक्त्रीश्वरि विश्वरूपे तन्नास्ति यत्तवद्वयतिरिक्तवस्तु त्वत्पादपद्मं प्रणमाम्यहं श्री दारिद्र्यदुःखौघतमोपहन्त्री त्वत्पादपद्मं मयि सन्निधत्स्व दीनार्तिविच्छेदनहेतुभूतैः कृपाकटाक्षैरभिषिञ्चं मा श्री अम्ब प्रसीदकरुणासुदयार्धदृष्ट्या मां त्वत्कृपाद्रविनगेहमिमं कुरुष्व आलोकय प्रणतहृद्गतशोकहन्त्री त्वत्पादपद्मयुगलं प्रणमाम्यहं श्रीः शान्त्यै नमोऽस्तु शरणागतरक्षणायै कान्त्यै नमोऽस्तु कमणीयगुणाश्रयायै क्षान्त्यै नमोऽस्तु दुरितक्षयकारणायै दात्र्यै नमोऽस्तु धनधान्यसमृद्धिदायै शत्यै नमोऽस्तु शशिशेखरसंस्तुतायै रत्यै नमोऽस्तु रजनीकरसोदरायै भक्त्यै नमोऽस्तु भवसागरतारकायै मत्यै नमोऽस्तु मधुसूदनवल्लभायै लक्ष्म्यै नमोऽस्तु शुभलक्षणलक्षितायै सिद्ध्यै नमोऽस्तु शिवसिद्धसुपूजितायै धृत्यै नमोऽस्त्वमितदुर्गतिभञ्जनायै गत्यै नमोऽस्तु वरसद्गतिदायिकायै देव्यै नमोऽस्तु दिवि देवगणार्चितायै भूत्यै नमोऽस्तु भुवनार्तिविनाशनायै दात्र्यै नमोऽस्तु धरणीधरवल्लभायै पुष्ट्यै नमोऽस्तु पुरुषोत्तमवल्लभायै सुतीव्रदारिद्र्यविदुःखहन्त्रै नमोऽस्तु ते सर्वभयापहन्त्रै श्रीविष्णुवक्षस्थलसंस्थितायै नमो नमः सर्वविभूतितायै जयतु जयतु लक्ष्मी लक्षणालङ्कृताङ्गी जयतु जयतु पद्मा पद्मसद्माभिवन्द्या जयतु जयतु विद्या विष्णुवामाङ्कसंस्था जयतु जयतु सम्यक् सर्वसम्पत्करी श्री
जयतु जयतु देवी देव संगाभि पूज्या जयतु जयतु भद्रा भार्गवी भाग्य रूपा जयतु जयतु नित्या निर्मल ज्ञान वेद्या जयतु जयतु सत्या सर्वभूतांतरस्ता जयतु जयतु रम्या रत्न गर्भांतरस्ता जयतु जयतु शुद्धा शुद्ध जांबूण दाबा जयतु जयतु कांता कांति मद्भासितांगी जयतु जयतु शांता शीघ्रमागच्छ सौम्ये यस्या कलाया कमलोद्भवाद्या रुद्राश्च शक्र प्रमुखाश्च देवा जीवन्ति सर्वेऽपि सशक्तयस्ते प्रभुत्वमाप्ता परमायुषस्ते लिलेकनिटिले विदिर्मम लिपिं विसृज्यान्तरं त्वया विलिखितव्यमेतदिति तत्फलप्राप्तये तदन्तरफले स्फुटं कमलवासिनी श्रीरिमां समर्पय समुद्रिकां सकलभाग्यसंसूचिकां कलयाते यथा देवी जीवन्ती सचराचरा तथा सम्पत्करे लक्ष्मी सर्वदा संप्रसीद मे यथा विष्णुर्ध्रुवे नित्यं स्वकलां सन्निवेशयत् तथैव स्वकलां लक्ष्मी मयि सम्यक् समर्पय सर्वसौख्यप्रदे देवी भक्तानाम् अभयप्रदे अचलां कुरु यत्नेन कलां मयि निवेशिताम् मुदास्तां मत्पाले परमपदलक्ष्मी स्फुटकला सदा वैकुंठ श्रीनिवसतु कला मे नयनयोः वसेत् सत्ये लोके मम वचसि लक्ष्मीर्वरकला श्रियश्वेतद्वीपे निवसतु कला मे स्वकरयोः तावन्नित्यं ममांगेषु क्षीराब्धौ श्रीकला वसेत् सूर्या चन्द्रमसौ यावद्या वल्लक्ष्मीपतिश्रिया सर्वमङ्गलसम्पूर्णा सर्वैश्वर्यसमन्विता आद्यादिश्रीर्महालक्ष्मी त्वत्कलामयि तिष्ठतु अज्ञानतिमिरं हन्तुं शुद्धज्ञानप्रकाशिका सर्वैश्वर्यप्रदामेस्तु त्वत्कलामयि संस्थिता अलक्ष्मीं हरतु क्षिप्रं तमः सूर्यप्रभायता वितनोतु मम श्रेयस्त्वत्कलामयि संस्थिता ऐश्वर्यमङ्गलोत्पत्ति त्वत्कलायां निदीयते मयि तस्मात् कृतार्थोऽस्मि पात्रमस्मि स्थितेस्तव भवदावेश भाग्यार्हो भाग्यवानस्मि भार्गवी त्वत्प्रसादात् पवित्रोऽहं लोकमातर्नमोऽस्तु ते पुनासि मां त्वत्कलयैव यस्मात् अतः समागच्छ ममाग्रतस्त्वं परं पदं श्रीर्भव सुप्रसन्ना मय्यच्युतेन प्रविशादि लक्ष्मी श्रीवैकुण्ठस्थिते लक्ष्मी समागच्छ ममाग्रतः नारायणेन सह मां कृपा दृष्ट्यावलोकय सत्यलोकस्थिते लक्ष्मी त्वं ममागच्छ सन्निधिं वासुदेवेन सहिता प्रसीद वरदा भव श्वेतद्वीपस्थिते लक्ष्मी शीघ्रमागच्छ सुव्रते विष्णुना सखिते देवी जगन्मातः प्रसीद मे क्षीराम्बुदि स्थिते लक्ष्मी समागच्छ समाधवा त्वत्कृपा दृष्टि सुदया सततं मां विलोकय रत्नगर्भस्थिते लक्ष्मी परिपूर्णे हिरण्मये समागच्छ समागच्छ स्थित्वा शुपुरतो मम स्थिरा भव महालक्ष्मी निश्चला भव निर्मले प्रसन्ने कमले देवी प्रसन्न हृदया भव श्रीधरे श्रीमहाभूते त्वदन्तस्तं महानिधिं शीघ्रमुद्धृत्य पुरतः प्रदर्शय समर्पय वसुन्दरे श्रीवसुदे वसुदोग्री कृपामये त्वत्कुक्षिगत सर्वस्वं शीघ्रं मे संप्रदर्शय विष्णुप्रिये रत्नगर्भे समस्तफलदे शिवे त्वद्गर्भगत हेमादीन् संप्रदर्शय दर्शय रसातलगते लक्ष्मी शीघ्रमागच्छ मे पुरः न जाने परम
பரமம் ரூபம் மாதர்மே சம்பிரதர்ஷய ஆவிர்பவ மனோ வேகா சீக்கிரமாகச்சமே புரக மாவத் சபைரிஹேத்யுக்த்வா காமம் கௌரி வரக்ஷமாம் தேவி சீக்கிரம் சமாகச்ச தரணி கர்ப்ப சம்ஸ்திதே மாதஸ்த்வத் பிருத்ய பிருத்யோகம் மிருகயே த்வாம் குதூஹலாத் உத்திஷ்ட ஜாகிருஹி த்வம் மே சமுத் திஷ்ட சுஜாகிருஹி அக்ஷயான் ஹேம கலஷான் சுவர்ணேன சுபூரிதான் நிக்ஷேபான் மே சமாக்ருஷ்ய சமுத்ருத்ய மமாக்ரதஹ சமுன்னதானனா பூத்வா சமாதேஹி தராந்தராத் மத்சந்நிதிம் சமாகச்ச மதாஹித கிருபாரசாத் பிரசீத ஸ்ரேயசாம் தோக்த்ரீ லக்ஷ்மீர் மே நயனாக்ரதஹ அத்ரோபவிஷ லக்ஷ்மித்வம் ஸ்திரா பவ ஹிரண்மயே சுஸ்திரா பவ சம்ப்ரீத்யா பிரசீத வரதா பவ ஆனீதாம் ஸ்துததா தேவி நிதீன் மே சம்ப்ரதர்ஷய அத்யக்ஷணேன சஹசா தத்வா சம்ரக்ஷமாம் சதா மயி திஷ்ட ததா நித்யம் யதேந்திராதிஷு திஷ்டசி அபயம் குரு மே தேவி மகாலக்ஷ்மி நமோஸ்துதே சமாகச்ச மகாலக்ஷ்மி சுத்த ஜாம்பூனத பிரபே பிரசீத புரதஸ்தித்வா பிரணதம் மாம் விலோகய லக்ஷ்மீர் புவம் கதாபாசி யத்ர யத்ர ஹிரண்மயி தத்ர தத்ர ஸ்திதா த்வம் மே தவ ரூபம் பிரதர்ஷய க்ரீடந்தி பகுதா பூமௌ பரிபூர்ண கிருபாமயி மம மூர்தனி தே ஹஸ்தம் அவிலம்பிதமர்ப்பய பலத் பாக்யோதயே லக்ஷ்மி சமஸ்த புரவாசினி பிரசீத மே மகாலக்ஷ்மி பரிபூர்ண மனோரதே அயோத்யாதிஷு சர்வேஷு நகரேஷு சமாஸ்திதே வைபவைர்விவிதைர்யுக்தை சமாகச்ச முதான்விதே சமாகச்ச சமாகச்ச மமாக்ரே பவ சுஸ்திரா கருணாரச நிஷ்யந்த நேத்ரத்வய விலாசினி சந்நிதஸ்த்வ மகாலக்ஷ்மி த்வத்பாணிம் மம மஸ்தகே கருணாசுதயா மாம் த்வம் அபிஷிஞ்ச்ய ஸ்திரம் குரு சர்வராஜகிருஹே லக்ஷ்மி சமாகச்ச பலான்விதே ஸ்தித்வாஷு புரதோ மேத்ய பிரசாதேன பயம் குரு சாதரம் மஸ்தகே ஹஸ்தம் மம த்வம் கிருபயார்ப்பய சர்வராஜகிருஹே லக்ஷ்மி த்வத்கலாமயி திஷ்டது ஆத்யாதி ஸ்ரீ மகாலக்ஷ்மி விஷ்ணு வாமாங்க சம்ஸ்திதே பிரத்யக்ஷம் குரு மே ரூபம் ரக்ஷ மாம் சரணாகதம் பிரசீத மே மகாலக்ஷ்மி சுப்ரசீத மகாசிவே அச்சலா பவ சம்ப்ரீத்யா சுஸ்திரா பவ மத்கிருஹே யாவத் திஷ்டந்தி வேதாஶ்ச யாவத் சந்திர திவாகரௌ யாவத் விஷ்ணுஶ்ச யாவத் த்வம் தாவத் குரு கிருபாமயி சாந்திரீகலாயதா சுக்லே வர்ததே சாதினே தினே ததா தயாதே மய்யேவ வர்ததாமபிவர்ததாம் யதா வைகுண்ட நகரே யதா வைக்ஷீரசாகரே ததா மத்பவனே திஷ்ட ஸ்திரம் ஸ்ரீ விஷ்ணுனா சக யோகினாம் ஹ்ருதயே நித்யம் யதா திஷ்டசி விஷ்ணுனா ததா மத்பவனே திஷ்ட ஸ்திரம் ஸ்ரீ விஷ்ணுனா சக நாராயணஸ்ய ஹ்ருதயே பவதி யதாஸ்தே நாராயணோபி தவ ஹ்ருத்கமலே யதாஸ்தே நாராயணஸ்த்வமபி நித்யமுபௌ ததைவ தௌ திஷ்டதாம் ஹ்ருதி மமாபி தயான்விதௌ ஸ்ரீ விஜ்ஞான விருத்திம் ஹ்ருதயே குரு ஸ்ரீ சௌபாக்ய விருத்திம் குரு மே கிருஹே ஸ்ரீ தயாசு விருத்திம் குருதாம் மயி ஸ்ரீ சுவர்ண விருத்திம் குரு மே கிருஹே ஸ்ரீ நமாம் த்யஜேதாஸ்ரித கல்பவல்லி சத்பக்த சிந்தாமணி காமதேனோ விஸ்வஸ்ய மாதர் பவ சுப்ரசன்னா கிருஹே கலத்ரேஷு ச புத்ரவர்கே ஆத்யாதி மாயே த்வமஜாண்ட பீஜம் த்வமேவ சாகார நிராகிருதிஸ்த்வம் த்வயா த்ருதாஷ்சாப்ஜ பவான் சித்திரம் சரித்திரம் தவ தேவி விஷ்ணோ பிரம்ம ருத்ராதயோ தேவா வேதா சாபின சக்னுயுஹ மஹிமானம் தவ ஸ்தோதும் மந்தோகம் சக்னுயாம் கதம் அம்பத்வதஸ வாக்யாணி சூக்தா சூக்தாணி யாணி ச தாணி ஸ்வீகுரு சர்வஜ்ஞே தயாலுத்வேன சாதரம் பவதீம் சரணம் கத்வா கிருதார்த்தா ஸ்யுஃ புராதனா இதி சஞ்சிந்த்ய மனசா த்வாமகம் சரணம் வ்ரஜே அனந்தா நித்ய சுகின ஸ்த்வத் பக்தா
स्वत्परायणाः इति वेद प्रमाणादि देवी त्वां शरणं व्रजे तव प्रतिज्ञा मद्भक्ता न नश्यन्तीत्यपि क्वचित् इति सञ्चित्य प्राणान् सन्धारयाम्यहम् त्वदीनस्त्वहं मातस्त्वत्कृपामयि विद्यते यावत् सम्पूर्णकामस्यातावद्देहि दयानिधे क्षणमात्रं न शक्नोमि जीवितं त्वत्कृपां विना न जीवन्तीह जलजा जलं त्यक्त्वा जलग्रहा यता हि पुत्रवात्सल्या जननी प्रश्नुतस्तनी वत्सं त्वरितमागत्य संप्रीणयति वत्सला यदि स्यां तव पुत्रोऽहं माता त्वं यदि मामकी दयापयोदरस्तन्य सुधाभिरभिषिञ्च माम् मृग्यो न गुणलेशोऽपि मयि दौशैकमन्दिरे पांसूनां वृष्टिबिन्दूनां दोषाणां च न मे मतिः पापिनामहमेवाग्र्यो दयालूनां त्वमग्रिणीः दयनीयो मदन्योऽस्ति तव कोत्र जगत्त्रये विधिनाहं न सृष्ट्ये चेन्न स्यात् तव दयालुता आमयो वा न सृष्ट्ये दौषदस्य वृतोदयः कृपामदग्रजा किं ते अहं किं वा तदग्रजः विचार्या देहि मे वित्तं तव देवि दयानिधे मातापिता त्वं गुरुसद्गतिश्री मेव सज्जीवनहेतुभूता अन्यं न मन्ये जगदेकनाते त्वमेक सर्वं मम देवि सत्ये आद्यादिलक्ष्मीर्भव सुप्रसन्ना विशुद्धविज्ञानसुखैकदोग्ध्री अज्ञानहन्त्री त्रिगुणातिरिक्ता प्रज्ञाननेत्री भव सुप्रसन्ना अशेषवाग्जाड्यमलापहन्त्री नवं नवं स्पष्टसुवाक्प्रदायिनी ममेह जिह्वाग्रसुरङ्गनर्तकी भव प्रसन्ना वदने च मे श्री समस्तसम्पत्सु विराजमाना समस्ततेजश्चय भासमाना विष्णुप्रिये त्वं भवदीप्यमाना वाग्देवता मे नयने प्रसन्ना सर्वप्रदर्शे सकलार्तदे त्वं प्रभासुलावण्य दया प्रदोग्री सुवर्णदे त्वं सुमुखी भवश्रीर्हिरण्मयी मे नयने प्रसन्ना सर्वार्थदा सर्वजगत्प्रसूतिः सर्वेश्वरी सर्वभयापहन्त्री सर्वोन्नता त्वं सुमुखी भवश्रीर्हिरण्मयी मे नयने प्रसन्ना समस्तविघ्नौघविनाशकारिणी समस्तभक्तोदरणे विचक्षणा अनन्तसौभाग्यसुखप्रदायिनी हिरण्मयी मे नयने प्रसन्ना देवि प्रसीद दयनीयतमाय मह्यं देवादिनाथ भव देवगणाभिवन्द्ये मातस्ततैव भव सन्निहिता दृशोर्मे पत्या समं मम मुखे भव सुप्रसन्ना मा वत्स भैरभयदानकरोऽर्पितस्ते मौलौ ममेति मयि दीनदयानुकम्पे मातः समर्पय मुदा करुणाकटाक्षं मङ्गल्यबीजमिह न सृज जन्म मातः कटाक्ष इह कामदुक्तव मनस्तु चिन्तामणिः करःसुरतरुः सदा नवनिधिस्त्वमेवेन्दिरे भवे तव दया रसो मम रसायनं चान्वहं मुखं तव कलानिधिर्विविधवाञ्छितार्थप्रदं यथा रसस्पर्शनतो यसोऽपि सुवर्णता स्यात् कमले तथा ते कटाक्ष संस्पर्शनतो जनानां मङ्गलानामपि मङ्गलत्वम् देहीति नास्तीति वचः प्रवेशात् भीतो रमे त्वां शरणं प्रपद्ये अतः सदास्मिन् अभयप्रदात्वं सहैव पत्या मयि सन्निधेहि कल्पद्रुमेण मणिना सहिता सुरम्या श्रीस्ते कलामयि रसेन रसायनेन आस्तां यतो मम शिरः करदृष्टिपाद स्पृष्टा सुवर्ण वपुष स्थिरजङ्मा स्युः आद्यादि विष्णो स्थिरधर्मपत्नी त्वमेव पत्या मयि सन्निधेहि आद्यादिलक्ष्मी त्वदनुग्रहेण पदे पदे मे निधिदर्शनं स्यात् आद्यादिलक्ष्मी हृदयं पटेद्य सराज्यलक्ष्मीमचलां तनोति महादरिद्रोऽपि भवेद्धनाढ्यस्तदन्वये श्रीस्थिरतां प्रयाति
यस्य स्मरणमात्रेण तुष्टा स्याद् विष्णुवल्लभा तस्याभीष्टं तदत्याशु तं पालयति पुत्रवत् इदं रहस्यं हृदयं सर्वकामफलप्रदं जपः पञ्चसहस्रं तु पुरश्चरणमुच्यते त्रिकालमेककालं वा नरो भक्तिसमन्वितः यः पठे शृणुयाद्वापि सयाति परमां श्रियं महालक्ष्मीं समुद्दिश्य निशिभार्गववासरे इदं श्रीहृदयं जप्त्वा पञ्चवारं धनी भवेत् अनेन हृदयेनान्नं गर्भिण्या अभिमन्त्रितं ददाति तत्कुले पुत्रो जायते श्रीपति स्वयं नरेण वातवाणार्या लक्ष्मी हृदयमन्त्रिते जले पीते च तद्वंशे मन्तभाग्यो न जायते याश्विने मासि च शुक्लपक्षे रमोत्सवे सन्निहिते सुभक्त्या पटे ततैकोत्तरवारवृद्ध्या लभेत् स सौवर्णमयीं सुवृष्टिम् ययेकभक्तोन्वहमेकवर्षं विशुद्धति सप्ततिवारजापि समन्दभाग्योऽपि रमाकटाक्षात् भवेत् सहस्राक्षशताधिकश्री श्रीशाङ्ग्रिभक्तिं हरिदासदास्यं प्रसन्नमन्त्रार्थदृढैकनिष्ठां गुरोस्मृतिं निर्मलबोधबुद्धिं प्रदेहि मातः परमं पदं श्री पृथ्वीपतित्वं पुरुषोत्तमत्वं विभूतिवासं विविधार्थसिद्धिं सम्पूर्णकीर्तिं बहुवर्षभोगं प्रदेहि मे लक्ष्मि पुनः पुनस्त्वं वादार्थसिद्धिं बहुलोकवश्यं वयस्थिरत्वं ललनासुभोगं पौत्रादिलब्धिं सकलार्थसिद्धिं प्रदेहि मे भार्गविजन्मजन्मणि सुवर्णवृद्धिं कुरु मे गृहे श्री सुधान्यवृद्धिं कुरु मे गृहे श्री कल्याणवृद्धिं कुरु मे गृहे श्री विभूतिवृद्धिं कुरु मे गृहे श्री ध्याये लक्ष्मीं प्रहसितमुखीं कोटिबालार्कबासां विद्युत्वर्णाम्बरवरदरां भूषणाढ्यां सुशोभां बीजापूरं सरसिजयुगं बिभ्रतीं स्वर्णपात्रं भर्त्रायुक्तां मुहुरभयदां मह्यमप्यच्युतश्रीः गुह्यातिगुह्य गोप्त्रीत्वं गृहाणास्मत्कृतं जपं सिद्धिर्भवतु मे देवि त्वत्प्रसादान्मयि स्थिता इति श्री अथर्वणरहस्ये श्रीलक्ष्मीहृदयस्तोत्रं सम्पूर्णम् श्रीगुरुभ्यो नमः हरिः ओम्।